अबे यार ये गाड़ियाँ कैसे चल गई यहाँ पे? भाई ट्रक भी चला हुआ है। अरे भाई क्या हो गया, ये कैसे चल गया यहाँ पे? देख ना कैसे चल गया ये। मैंने पता है मुंबई से आ रहा था। अच्छा क्या हो गया तो यार भैया यहाँ पर मैं गाड़ी खड़ा करा। हाँ और इतनी धूप गर्मी हो रही है। जल गई ये, हाँ। धूप से जली है ये? हाँ। क्या बात कर रहे हो आप, सच में? यार भैया देखो अंदर अंदर का सब जल गया। सही टाइम ओ पे मैं बाहर आ भाई, गया था। फिर अंदर क्यों बैठ गए फिर से जाके आप? मेरी यादें जुड़ी है इसमें, हमें वो अच्छा सामान निकालने आए हैं। अरे आप निकल जाओ फिर से, कहीं धूप ना लग जाए इसमें, मतलब आग ना लग जाए कभी इससे। भाई सब सीट वीट सब जल गई देखना। हाँ भैया भाई बस जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ। कहाँ जाना है मैं छोड़ देता हूँ भाई इसको। देखना टायर भी जल गए भाई इसके तो। सब जल जल्दी बैठो भाई, कहाँ छोड़ना जल्दी बताओ आप, मैं छोड़ देता हूँ। मुंबई छोड़ो, मुंबई। हाँ मुंबई तक। चलो भाई इसको मुंबई छोड़ देते हैं।